The heart sound recording and ECG are superimposed. The first heart sound would occur. First heart sound कौन सा होता है आपका? First heart sound, दो heart sound होते हैं. First heart sound, second, कौन सा होता है heart sound? तो हार्ट साउंड के ऊपर एक क्वेश्चन था पिछले वाला, लव और डव बताया था. दो साउंड होते हैं, पहला होता है लव, दूसरा होता है डव. ठीक है, ये हमने पीछे डिस्क्राइब कर दिया था. चलो ठीक है, सेकंड होता है डव. ठीक है, सेकंड हार्ट साउंड डव. कब आता है? फर्स्ट पूछा है उन्होंने. फर्स्ट कब आता है? वेंट्रिकल सिस्टोल के टाइम पर आता है. कब आता है? वेंट्रिकल सिस्टोल. वेंट्रिकल सिस्टोल या वेंट्रिकल डीपोलराइजेशन, यहाँ लिख लो, यहाँ पे डीपोलराइजेशन. डीपोलराइजेशन तो कब सुनाई देगा? अगर हम उसको ईसीजी में देखें, ईसीजी के अंदर देखेंगे तो जस्ट आफ्टर क्यूआर कॉम्प्लेक्स. कब से दिखाई देगा आपको? जस्ट आफ्टर क्यूआर कॉम्प्लेक्स. क्यूआर कॉम्प्लेक्स के बाद. ठीक है, क्योंकि क्यूआर कॉम्प्लेक्स क्या दिखा रहा है? क्यूआर कॉम्प्लेक्स क्या है आपका? वेंट्रिकल सिस्टोल. वेंट्रिकल सिस्टोल स्टार्ट होगा तभी तो वो जो आपके ट्राइकस्पिड है, बाइकस्पिड है, वो बंद होंगे. तो क्या दिखाएगा आपका? जस्ट आफ्टर क्यूआर कॉम्प्लेक्स.